हेलो फ्रेंड, राहुल ई रिक्शा में आपका स्वागत है। ये देख सकते हैं हम साइड पे आए हुए हैं गाड़ी देखने के लिए। यहाँ कहीं दूर दूर तक आपको एक आदमी भी नज़र नहीं आएगा। ये टाल रोड में आए हैं ठीक करने के लिए। और ये देखिए इसमें किस तरीके का प्रॉब्लम, इस तरीके का प्रॉब्लम इसमें आ रहा है। और देखते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है। और मेरे ख्याल से फ्रेंड हम यही कहना चाहेंगे कि इसमें मंदिर का प्रॉब्लम नहीं है। अगर मंदिर का प्रॉब्लम इसमें आ गया तो काम जो है घंटा 2 घंटा इसमें टाइम पास हो जाएगा, क्योंकि इसको पूरा खोलना होगा यहीं पे, या फिर गाड़ी को खींच के ले जाना होगा। तो गाड़ी को खींच के ले जाना तो संभव है नहीं, तो इसको यहीं पे खोल के पहले देखते हैं कि एक्सल अगर घाट कटा होगा तो एक्सल चेंज करके देखेंगे और खोलते हैं, उसके बाद आपको बताते हैं। तो फ्रेंड इसमें जो प्रॉब्लम था, इसमें मंदिर का प्रॉब्लम नहीं था। हमें लगा कि मंदिर का प्रॉब्लम होगा। इसमें देखिए ये न्यू वाला एक्सल लगा दिए हैं, एक्सल और बेरिंग दोनों चेंज कर दिए हैं। देख सकते हैं इसका घाट किस तरीके का है। और यही देखिए नहीं, ये लग गया। और ये देखिए ये पुराना वाला एक्सल है। इसमें देखिए ये जो घाट है ये बिल्कुल कट गया है। ये देखिए ये यहाँ से देख सकते हैं बारीक कट गया है ये। और नया एक्सल लगा दिए हैं और इसे फिटिंग करके अभी गाड़ी चला के आपको दिखाते हैं। तो देख सकते हैं फ्रेंड गाड़ी ठीक हो चुका है। और देख सकते हैं, और ये देख सकते हैं हरा भरा, ये धरारा रोड में आए थे गाड़ी ठीक करने के लिए। ये देखिए एकदम सुहाना मौसम है, शांति वातावरण है।